ये शाया है भवश्ोवक्ता की पुष्तक आद्धियाए चव्पन ये शाया है अद्धियाए चाव्पन हे बांज तु जो पुत्रहीन है जेजयकार कर तु जिससे जन्माने की पीड़ा नहीं हुई गला खोल कर जेजयकार कर और पुकार क्योंकि त्यागी हुई के लड़के सुहाग जिनी के लड़कों से अधीख है यहवा का यही वच्छन है अपने तंबू का स्थान चवड़ा कर और तेरे डेरे के पट लंबे किये जाए हाथ मत रोक रस्यों को लंबी और खुंटों को दुढ़कर क्योंकि तू दहिने बाए फैलेगी और तेरा वंश जाती जाती का अधिकारी होगा और उजडे हुए नगरों को फिर से बसाएंगे तू मत डर क्योंकि फिर तेरी आशा नहीं तूटेगी तू मत घगरा क्योंकि तू फिर लजजित नहोगी और तुझ पर सियाही नचाएगी तू अपनी जवानी के लजज़ा भूल जाएगी और अपनी विद्वापन की नामधराई को फिर स्मरन न करेगी क्योंकि तेरा करता तेरा पती है उसका नाम सिनाव का यहुआ है और इस्रायल का पवित्र तेरा चुडाने वाला है और वहां सारी पूत्वी का भी परमिश्वर कहलाएगा क्योंकि यहवा ने तुझे ऐसा बुलाया है मानो तु छोड़ी हुई और मन की दुख्यास्त्री और जवानी में त्यागी हुई इस्त्री है तेरे परमिश्वर का यही वचन है शन्वर ही के लिए मैंने तुझे छोड़ तो दिया था परंतु अब बड़ी दया करके मैं फिर तुझे रख लूँगा कुरूथ के जखकोरे में आकर मैंने पल भर के लिए तुझे से मुह चिपाया पर करुणा करके मैं तुझ पर सदा के लिए दया करूँगा तेरे चुडाने वाले यहुआ का यही वचन है यह तो मेरी दुष्टी में नुह के समय के जल प्रले के समान है क्योंकि जैसे मैंने शपत खाई थी कि यह नुह के समय के जल प्रले से प्रुथ्वी फिर कभी न डूबेगी वैसे ही मैंने यहाँ भी शपत खाई है कि फिर कभी तुझ पर क्रोध न करूँगा और न तुझ को धम की दूँगा चाहे पहाड हर जाए और पहाड़ या टाल जाए तो भी मेरी करूणा तुझ पर से कभी न हटेगी और मेरी शांती दाएक वाचा न डुलेगी यहाँ का जो तुझ पर दया करता है यही वचन है ही दुख्यारी तुझ जो आंधी के सताई है और जिसको शांती नहीं मिली सुन मैं तेरे पत्तरों को पच्चिकारी करके बैठाओंगा और तेरी नेव में निल मनी डालूँगा और मैं तेरे कलश मानिकों के और तेरे फाटक लालडियों के और तेरे सब सिवानों को मनोहर रतनों के बनाऊंगा और तेरे सब लड़के यहवा के सिखलाए होंगे और उनको बड़ी शांती मिलेगी तू धर्मी होने के द्वारा स्थिर होगी, तू अंधेर से बचेगी, क्योंकि तुझे डरना न पड़ेगा, और तू भैवित होने से बचेगी, क्योंकि भै का कारण तेरे पास ना आएगा, सुन, लोग भीड लगाएंगे, परन तू मेरे ओर से नहीं, जितने तेरे विरु कि आग फुन फुक कर अपनी कारीगीरी के अनुसार हत्यार बनाता है, वह मेरा ही सुरुजा हुआ है, और उजाडने के लिए नाश करने वाला भी मेरा ही सुरुजा हुआ है, जितने हत्यार तेरी हानी के लिए बनाये जाए, उन में से कोई सफल न होगा, और जितने लोग मुद्दई होकर तुझ पर नालिश करे उन सभों में से तू जीच जाएगे यहवा के दासों का यही भाव गुगा और वे मेरे ही कारण धर्मिठ है रेंगे यहवा की यही यह शाया है भविश्वक्ता की पुष्तक अध्याय चावपन यह साया है अध्याय चावपन है बांज तु जो पुत्रहीन है जैजेकार कर तु जिससे जन्माने की पीड़ा नहीं हुई गला खोल कर जैजेकार कर और पुकार क्योंकि त्यागी हुई के लड़के सुहाग जिनी के लड़कों से अधीख है यहा का यही वचल है अपने तंबू का स्थान चवड़ा कर और तेरे डेरे के पट लंबे किये जाए हाथ मत रोक रस्यों को लंबी और खुंटों को दुड़कर क्योंकि तु दहीने बाए फैलेगी और तेरा वंश जाती जाती का अधिकारी होगा और उजड़े हुए नगरों को फिर से बसाएंगे तू मत डर क्योंकि फिर तेरी आशा नहीं तूटेगी तू मत डर